अरे चूती है क्या? पीछे देखो पीछे। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। अरे भाई सॉरी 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 यार। No, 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 no. अमुक टुमुक अमाल डुमाल। चूती है क्या? अमुक टुमुक अमाल डुमाल। अरे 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 भाई अरे कैसा है वो? अरे हम लोग है ना अभी इधर है, ट्रेन आ रही थी, ट्रेन मेट्रो आ रही थी इधर। कोई सेंस है इस बात की? वो फेस्ट चल रहा था ना वो लोग का, तो वो लोग ये बेच रहे थे, तो हमने बोला ट्राई करके देखते हैं क्या। तो अच्छा पता जोड़ा कैसा हो रहा है? आवाज नहीं आ रहा आपको? ऐसा नहीं करना अगली बार से। अच्छा मतलब डर गए क्या आप? तो ऐसे बेचा रहा है। सॉरी भाई लगा आपको? सॉरी यार सॉरी। भाई हार्ट का मरीज है। हाँ कोई नहीं मैं सॉरी। लगा के देखो, लगा क्या? सॉरी भाई। भाई एक्चुअली में सॉरी, हम लोग का एक कॉमेडी चैनल पे शूट कर रहे थे वहाँ में। सॉरी यार। आपने क्या हाय बोल रहा? ये पागल है क्या? अरे पागल है, पागल है। अरे भाई प्रैंक चालू है। अरे भाई प्रैंक चालू है, प्रैंक चालू है। किधर गया कैमरा? लेके प्रैंक चालू है यार।